गुरुदेव, आपको और गुरु माँ दोनों को प्रणाम। चरण स्पर्श। गुरुदेव, आपने अपने अनुभव शेयर करने के लिए बोला है। गुरुदेव, पहले तो जब हृदय से जो ऊर्जा उठती है, उसके बाद उस उठने के बाद दोनों होठ शून्य हो जाते हैं और फिर नाक जहाँ जुड़ी हुई हड्डी होती है ऊपर थर्ड आई के पास, गुरुदेव, वहाँ पूरा खिंचाव बनता है। उसके बाद थर्ड आई पे खिंचाव होता है और फिर ऊर्जा जाकर क्राउन चक्रा पे इतना खिंचाव होता है कि जैसे ऊपर कोई खींच रहा है चारों तरफ से ऊर्जा को। गुरुदेव, पहले तो रीढ़ की हड्डी में कुछ महसूस नहीं होता था, अब ये है 2 दिन से बिल्कुल जहाँ से रीढ़ की हड्डी शुरू होती है वहां से लेकर और क्राउन चक्रा तक पूरी ऊर्जा खींचती हुई महसूस होती है। पहले नहीं पता लगता था, लेकिन 2 दिन पहले गर्दन में ऐसे चटक चटक करके जहाँ हड्डी जुड़ती है गर्दन की सिर से, वहां आवाज आई। उसके बाद से पूरी ऊर्जा दोनों नीचे से ऊपर तक महसूस होने लगी। गुरुदेव प्रणाम। चरण स्पर्श। गुरुदेव मार्गदर्शन करें। धन्यवाद। प्रणाम आपको। ऊर्जा जैसे जैसे गति कर रही है वैसे वैसे आपको रिजल्ट मिल रहे हैं। जब कुछ चिटकने की आवाज आती है, जैसे कुछ क्रैक हुआ, कुछ चिटका, तो वो आपके फिजिकल बॉडी में नहीं, साइकोलॉजिकल बॉडी में ज्यादा होता है, फिजिकल बॉडी में थोड़ा सा कम होता है। वो आपके बंद चक्र जो है वो खुल रहे होते हैं, या जहां ब्लॉकेज होती है वो खुल रहे होते हैं। और जैसे जैसे ध्यान गति करेगा, और अगर नीचे से मतलब कि पूरी रीढ़ की हड्डी में महसूस होता है और क्राउन चक्रा तक महसूस होता है, तो ये बहुत शुभ है। आपके एक ऑडियो में मैंने वीडियो में ये भी कहा है कि आपको साधना नहीं रोकनी चाहिए, आपको दिन में 2 बार साधना करनी चाहिए। तो यदि परमात्मा में जल्दी लीन होना तो 2 बार साधना करें। अनुभव तो बहुत ही अच्छे, बहुत ही शुभ घटित हो रहा है और इसे कंटिन्यू बना के रखें, मगर ध्यान रखें मेरी इस बात को, अनुभव पे नहीं रुकना, अनुभव से भी पार तुमको जाना है। परमात्मा सभी अनुभवों से पार है, परमात्मा का कोई अनुभव नहीं है, वो अनुभवहीन है, फिर भी अनुभव है उसका। ये तुम शायद अभी नहीं समझ पाओ। ये ऐसे ही है उस बच्चे को इंग्लिश पढ़ाना जिसे अभी एबीसी भी नहीं आती, तो उसे इंग्लिश पढ़ाना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। और अभी जो तुम कर रहे हो वो एबीसी है मेडिटेशन की। थोड़ा और आगे बढ़ोगे तब तुम्हें पता लगेगा कि परमात्मा का कोई अनुभव नहीं, और पता लगेगा सभी अनुभव उसी के, वही है सब जगह। तो अब अनुभव से भी पार जाना है। तो जब आपके थर्ड आई और क्राउन चक्रा पे वर्क होता है, काम होता है, तो आप उससे भी पार चले जाएंगे। तो फिर थर्ड आई के अनुभव की आशा या उम्मीद नहीं करना। ठीक है, आनंदित रहो, सदा खुश रहो। बहुत बहुत प्रेम आप सभी को।